राजेश सर, आपके किसी खास दोस्त का कॉल आया है। हेलो मिस्टर राजेश, योर फोन इज रिंगिंग वेरी लेट, प्लीज पिक अप द कॉल। कोई आपसे जरूरी बात करना चाहता है मिस्टर राजेश। प्लीज 1-2 मिनट का समय निकालकर फोन रिसीव कर लीजिए ना। राजेश भाई, योर फोन इज रिंगिंग वेरी लेट, प्लीज पिक अप द कॉल। कोई आपको बार बार कॉल कर रहा है मिस्टर राजेश, प्लीज जल्दी से अपना फोन उठा लीजिए ना।